हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय नो ऑनियन नो गार्लिक चैनल। आज आम बिना पियाज रसुण रे मैगीर प्रस्तुति करवा, जोटा कि मैगी भितर थिबा से मसलाटा को यूज न करी। चलंतु देरी न करी यार प्रस्तुति देखि नबा। बिना पियाज रसुण मैगी करिवारे कौन कौन सामग्री मु नहीं मोठार देखे दूची। एठारे मु दुईटा पीस मैगी नहीं आउ गोटे गाजर को भल भाव धोईकी ग्रेट कर देइची। आउ एठी मु फ्रोजेन कॉर्न नहीं। जदि आपन पाखे एटा अवेलेबल नहीं एठी आपन ग्रीन मटर भी यूज कर परिबे किंबा स्किप भी कर परिबे। आउ एठारे गोटे टमाटो को भल भाव धोई गोटे पीसेस रे काटी देइची। आउठी किसी पनीर को क्यूब साइज रे काटिकी रखी, कंचा लंका काटिकी रखी, आउठी धनिया गुंड अच्छी, जीरा गुंड अच्छी, आउ करी पाउडर अच्छी, एटा हल्दी गुंड आउ लुण गुंड आउ टिके हेंगु आउ मु नहीं आमचूर पाउडर आउ गोटे लास्ट रे गार्निशिंग आउ टिके स्वाद बढ़ाया पाई मु गोटे पीस चीज नहीं। जदि एटा नाही ताले एटा आपण स्किप करि परिबे। प्रथमे मु गैस रे कढ़ई को गरम होबे बसई दीची। कड़ा गरम हो गला परे टिके तेल दउची। तेल टिके गरम हो गला परे हेंगु पकई दउची। तापरे काटी रखिथिबो कंचा लंका, तापरे मैं फ्रोजेन कॉर्न पकई दूची। गाजर को मैं पकई दूची। मैं काटी रखी टमाटो को ऐड कर दूची। मैं स्वाद अनुसार लुण दे दूची। टिके हल्दी, टिके करी पाउडर, मु एठारे एवरेस्ट रो करी पाउडर यूज करछि जहाँकि विदाउट ऑनियन गार्लिक रे आसे। और टिके जीरा पाउडर और टिके धनिया पाउडर भल भाव में मिसई दूची। केते समय छाड़ी दूची। गोटे मिनिट पर मैं टमाटो सॉस ऐड करी। प्राय तो 2 स्पून खंडे हम। ये मैगी टमाटो सॉस यूज करा भी विदाउट ऑनियन गार्लिक रे आसे। गोटे मैगी टमाटो सॉस अच्छे पियाज रसुण पड़ी थाए आउ गोटे स्पेसिफिक अच्छी जोटा कि लिखा है नो ऑनियन नो गार्लिक, मुझे यूज करुँची। मुझे पानी दूची। से मैगी नूडल्स गुड़ा सीझिला भाया पानी देबे जेमती कि पीसेस गुड़ा भितर पड़ी कि मेल्ट होगी सीझीज से परिमाण रे पानी देवा आवश्यक। टिके आमचूर पाउडर जो रखी है मुझे ऐड कर दूची। तापर काटी रखी पनीर क्यूब्स गुड़ा पकई दूची। जदि आपन पाखरे पनीर भी नाही सेटा को भी स्किप कर परिबे। एटा पनीर पकेले आपन को स्वाद टिके बेसी बढ़ाई दबो। जदि नाही किसी असुविधा नहीं न पकेले चलबो। एबे मो पानी रे टिके टिके बॉईल आसी गलानी। एबे मो से मैगी रो पीसेस गुडी को या भीतर पकई देबी। मैं कभर कर किसी समय छाड़ी दूची मैगी मिसवा पर्यंत।
ठीक से सिझी भी गलानी पानी भी परिमाण ठीक अच्छे एमती टे जुक जुक रखले भल लगे। एबे मु गैस रो फ्लेम को ऑफ कर दूची। एबे मु से चीज रो स्लाइस टी को छोट छोट पीसेस करी मिसई दूची। एटा गरम जेहेतु अच्छी एटा ता संगे मिसी जीवो। मैगी रो एही रेसिपीटी आपण घरे बनांतु खांतु आउ केमिति लागिला ताहा कमेंट माध्यम रे मते जणैबे। जदि आपण को ये वीडियोटी भल लगी ताले लाइक करंतु शेयर करंतु एवं मो चैनल रे जे माने नुआ से माने प्लीज सब्सक्राइब करंतु। थैंक यू।